माही जी, आज हम आपके लिए शायरी का वीडियो लेकर आए हैं। प्लीज वीडियो को पूरे ध्यान से सुनिएगा। तेरी आवाज़ से प्यार है हमें, तेरी आवाज़ से प्यार है हमें, इतना इजहार हम कर नहीं सकते। हमारे लिए तो उस खुदा की तरह है, हमारे लिए तो उस खुदा की तरह है, जिसका दीदार हम कर नहीं सकते, जिसका दीदार हम कर नहीं सकते।